गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। जैसा कि आज आप देख रहे हैं, हमारे पास ये लैपटॉप है डेल का, जिसमें हमारे पास ये प्रॉब्लम आ रही है, ये चार्ज नहीं हो रहा है। जैसे ही हम चार्जिंग पे इसको लगा रहे हैं तो ये चार्ज पे लगाते ही अपने आप इसकी लाइट बंद हो रही है चार्जर की। या आपको दिखाते हैं अभी, ये देखिए, ये जो चार्जर है, ये देखिए चार्जर में ग्रीन लाइट जल रही है। और अब हम इसको लगाने वाले हैं। ये देखिए, ये लगाते ही ब्लिंक करके और ये लाइट बंद हो जाती है। तो इसके बारे में हम देखते हैं किस वजह से ये हमारा लैपटॉप चार्ज नहीं हो रहा है, और इस पर हम वीडियो बना रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये फॉल्ट भी कुछ अजीब तरीके का है। ये देखिए, अभी जब ये बंद था तो हमने ये चार्जर लगाया तो ये चार्जर प्रॉपर काम कर रहा है, और इसकी ये जो ग्रीन बत्ती है वो जल रही है। अभी इसको ऑन हो जाने देते हैं। हम ऑन हो गया है, और देखिए इसकी ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है, थोड़ी कम। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे, ये यहाँ पे चार्जिंग दिखा रहा है, शो कर रहा है। और अभी हम इसको चार्जिंग से निकालने वाले हैं। ये देखिए, चार्जर से निकाला हमने और वापस लगा रहे हैं चार्जर पे। ये देखिए, ये जैसे हमने चार्जिंग पे वापस लगाया ऑन पे, और ये देखिए हमारा ये चार्जर का जो सिग्नल है ये बंद हो गया है। अब इसको हम वापस से इसका जो प्लग है, पावर प्लग, वो निकालेंगे चार्जर का। ये देखिए निकाला, और हमने वापस से इसमें कनेक्ट किया इलेक्ट्रिसिटी में, तो ये पावर जल गया है, चालू हो गया, मतलब ये इसका इंडिकेशन ऑन हो गया है। और अब हम इसमें वापस से इसको लगाएंगे। ये जैसे लगाया हमने, ये ऑफ हो गया है। अगर आपके भी कोई ऐसी प्रॉब्लम आ रही हो तो आप भी देख सकते हैं। अब हम इस चार्जर को यहाँ पे वोल्टेज वगैरह चेक करेंगे प्रॉपर। तो हम फ़ोन को स्टैंड पे रख देते हैं ताकि आपको भी दिखता रहेगा, हमारा भी काम होता रहेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हम ये मीटर ले लिया है हमने, और इसको 20 वोल्ट पे सेट कर लिया है। और सबसे पहले हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए 19 वोल्ट आ रहे हैं, तो 19 वोल्ट की सप्लाई है इस चार्जर की। तो हमारा चार्जर ओके है। ये क्या है, जब इसमें अंदर शॉर्ट सर्किट होता है तो ये बंद हो जाता है। सबसे पहले हम इसको शट डाउन करेंगे लैपटॉप को। ये हमने इसको शट डाउन कर दिया है। इसकी बैटरी भी हम रिमूव करेंगे। बैटरी रिमूव कर दी है। अब इसके बाद हम इसको ओपन करने वाले हैं। देखिए, दोस्तों, हम आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लाते हैं, और वीडियो बनाने में बहुत मेहनत होती है, आपको भी पता है। लेकिन लोग ना तो शेयर करते हैं, ना फॉलो करते हैं, ना लाइक करते हैं, ना कोई कमेंट्स वगैरह करते हैं। कम से कम आपको वीडियो अच्छी लगी या अच्छी नहीं लगी तो भी आप कमेंट्स कर सकते हैं, उसके कोई पैसे नहीं लगते। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी नहीं लग रही तो आप वो भी हमारे को बता सकते हो कि हमारी वीडियो आपको अच्छी क्यों नहीं लग रही। तो हम कोशिश करेंगे और बेहतर करने की। ये देखिए दोस्तों, इसमें इधर भी पेच है, पेच वगैरह अच्छे से खोल ले ध्यान से, नुकसान नहीं है। और अलग अलग लैपटॉप्स में अलग अलग पेज वगैरह होते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से खुलते हैं, लेकिन आप ध्यान से खोलिएगा। किसी भी लैपटॉप को खोलोगे थोड़ा सा समय लग जाए।
सीधा करेंगे। ये ऊपर वाला कवर खुलेगा इसका। डीवीडी राइडर भी निकालना पड़ेगा हमारे को पहले। लगा सकता है दिखेगा हमारे को। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी इसमें पेच है। किसी पेचकस या नुकीली चीज़ से यहाँ से प्रेस करके इसका कीबोर्ड भी खोलना है आपको। ये इसका कीबोर्ड खुल गया। ये इसका कीबोर्ड ओपन कर लेना है आपको। इसको साइड में रख देना है। इसके बाद में देखिए ये 2-3 पेज हैं इसके अंदर, ये भी खोलना है आपको। ये पेज खुल जाएंगे। उसके बाद में भी इसकी बॉडी ओपन होगी। इसके बाद आपको कनेक्टर्स निकाल देने हैं। इसकी बॉडी यहाँ से रिलीज होगी। कीबोर्ड निकालने के बाद में इसको यहाँ से हमारे को रिमूव करना है। देखिए यहाँ से हो रही है, यहाँ से नहीं होगी। ये कनेक्टर्स वगैरह हमारे को निकाल लेने हैं। इसके बाद में हम इसको कवर को रिमूव करेंगे आराम से। चार्जर वाला कनेक्टर इसमें निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये इसका चार्जर का कनेक्टर है। वो ओपन करके देखेंगे इसमें तो शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है, इसलिए हम इसको कर देंगे ऐसे। करना पड़ेगा हमारे को उसका।
डिस्कनेक्ट करो बिना पता नहीं चलेगा अपने को। तो इस तरह से निकाल दो कनेक्टर को। ये स्क्रीन का है। इसका ये कनेक्टर खराब हो गया है, अभी हमारे पास है नहीं, ये रिप्लेस होगा। ये हमें मार्केट से लेकर आना है। यहाँ किसी की वायरिंग इसके अंदर से ही ये शॉर्ट हो रहा है। देखिए ब्लैक कलर का दिख रहा होगा आपको। कोशिश करते हैं खोल के आपको दिखाने की। ये देखिए दोस्तों, ये हमसे शॉर्ट हो रखा है। ये हम इसका कनेक्टर भी दूसरा लगाएंगे जो हमारे पास है नहीं, मार्केट से लाके। और अभी तो हम इसको आपको वीडियो यहीं तक दिखा पाएंगे। ये इसका आगे वाला वीडियो अगर आपको देखना है तो दूसरे पार्ट में देख लीजिएगा। ये किस तरह इसका पार्ट बनाएंगे। ये देखिए यहाँ से शॉर्ट हो रखा है। अभी तो इसको हम बंद कर देंगे। इसको वापस से इसका कवर पैक करेंगे हम। देखिए क्योंकि खोल के हम इसको रखेंगे नहीं जब तक हमारा काम नहीं होता, क्योंकि मार्केट से कनेक्टर लाने में 2 दिन लग गया, 1 दिन लग गया। आप भी इसको पैक करके ही रखें, अल्लाह न छोड़े। क्योंकि इसको क्या पेस्ट वगैरह सामान वगैरह इधर उधर हो जाते हैं तो दिक्कत आती है। एक का लगा नहीं।
पेज पूरे लगाए अच्छे लग तरीके से, कैसे इसको लापरवाही ना करें। पहले इसको कसने से पहले इसके जो कनेक्टर से निकाल लीजिए और लग चुके हैं। अब इसके हम क्लिप लगाएंगे वाले। अलग अलग जगह पे अलग अलग साइज के पेज है, तो उसको देख के लगाए। 2.5 है और अलग अलग साइज के हैं। नीचे भी छोटे वाले लकड़े, इनमें बड़े वाले लकड़े थे। लंबा पेज लगाया था। लग गए हैं हमारे। अब इसको हम उल्टा करेंगे। इसके हमने हार्ड डिस्क खोली थी, SSD। सब चीज़ें हम आराम से लगा देंगे। इसकी SSD है।
ये वाईफाई का तार है, इसका लगा देंगे साथ में। इसमें दोनों लगा दिए हमने। हार्ड डिस्क लगा देंगे। बचा है तो इसमें बैटरी लगाने वाले हैं। पीछे वाला कवर बाद में लगाएंगे, एक बाद में लगाएंगे। एक बार पहले हम इसका कीबोर्ड लगा देते हैं। और इसको एक बार में चार्जिंग के वापस से लगाते हैं। ये देखिए हमारा चार्जर अभी दिखा रहा है इसमें, क्योंकि हमने जो इसकी शॉर्टिंग थी ना उसको वायर को दूर दूर कर दिए थे, लेकिन इसको हम वापस से चेंज करना पड़ेगा हमारे को, वो हम बाद में करेंगे। एक बार इसको ऑन करके देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों ऑन हो रहा है और चार्जिंग की बत्ती भी जल रही है। ये अभी दिखा रहा है अलर्ट द सिस्टम मेमोरी, ये चेंज दिखा रहा है क्योंकि हमने हार्ड डिस्क वगैरह इसकी चेंज की थी ना। कंटिन्यू कर देते हैं हम इसको। वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। ये देखिए दोस्तों चार्जिंग चालू है, इसमें आपको दिख रही है चार्जिंग।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।